वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा। तनवीर अकरम वाल्द मोहम्मद अकरम। तनवीर बेटा आप रेडी हैं तो आ जाएं, शाबाश। आपका भी होम रो है। तनवीर एक सवाल भी आपसे पूछना है मैंने। आप मुझे बता दें कि इन पेज किस कंपनी ने बनाया है? हाँ, इन पेज किस कंपनी ने बनाया है और कब बनाया है? दोनों में से कोई एक चीज़ बता दें। अच्छा, खैर बेटा बुक नहीं पढ़ी आपने, शायद आपने क्लास पढ़ी थी कि अब इन पेज वाली शुरू वाली। अच्छा चलें, खैर बैठे। कहाँ पे टेस्ट देंगे? चलें ठीक है, शाबाश, कोई बात नहीं, इट्स ओके। चलें जी, देखें तनवीर हमें क्या स्कोर देता है होम रो पे। तनवीर का भी होम रो का टेस्ट है। शाबाश बेटा, स्टार्ट करें जी बेफिक्र होके लॉन्ग पे। दोबारा रीसेट कर लें, कोई नहीं, जल्दी कोई नहीं। कौन बेटा अब चल गया था माइक, अब उसमें चल रहा है। चलें जी। कीबोर्ड मुख्तलफ है, कीबोर्ड चेंज करना है, वही ले लें आपसे टेस्ट। किसकी? अच्छा, नहीं लिख के तो देखो, अब रीसेट कर लो फिर लिख के देखो एक दफ़ा। नहीं चल रहे, सही हाथ में नहीं आ रहे। अच्छा जी, हाँ लग गया है कीबोर्ड। चले जी, वेरी गुड। चलें बेटा स्टार्ट कर लें सब, ठीक है। हाँ, ये तनवीर को लिखना ही पड़ना है, तनवीर को छोड़ना नहीं है हमने आज, मुकम्मल तो करना ही पड़ेगा। अच्छा, अगर आप एक लाइन लिख चुके होंगे ना तो फिर रीसेट की भी गुंजाइश नहीं है। अगर एक लाइन, पहली लाइन में कोई गलतियाँ होती हैं तो फिर तो चलो हम कहते हैं कि अभी पैराग्राफ स्टार्ट हुआ है। अच्छा, इसके बाद हाँ नहीं, आपका तो हो गया टेस्ट है ना? हाँ ठीक है, ठीक है। ज़्यादातर तो आप एक ऐसी जगह पे रखो मोबाइल जहाँ पे ये तनवीर नज़र आता हो, उसके हाथ वगैरह टाइपिंग करता हो, बस वहाँ आप स्टिल रहो थोड़ी देर।
हाँ जी कंप्लीट हो गया। अच्छा क्या स्कोर है बेटा? 20। 20 गलतियाँ कितनी की हैं? सही भी नहीं की। जो सही नहीं की उसका भी नंबर हमें काट लेना चाहिए, लेकिन हम फिलहाल नहीं बेटा काट रहे, क्योंकि स्कोर काट लें या ना काट लें फ़र्क कोई नहीं पड़ता, फेल हो गए हुए हैं एक हिसाब से जो है वो, तो नंबर कोई नहीं है इसमें अगर देखा जाए। 3 मिनट 28 सेकंड में आपका बोर्ड कंप्लीट हुआ है। ऐसे ही है जी। 17 थी गलतियाँ। ठीक है तनवीर।